सिर्फ 1 चमचे के पीने से किसी भी किस्म की खांसी, बलगम, ज़ुकाम और नज़ला ये तमाम मसाइल ख़त्म हो जाएंगे सिर्फ एक दफ़ा के इस्तेमाल से। ये रेमेडी जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही असरदार है। सिर्फ 3 चीज़ों के इस्तेमाल से हम ये रेमेडी तैयार करेंगे और आपके किसी भी किस्म की खांसी हो, नज़ला ज़ुकाम हो या फिर बलगम हो, सीने में जकड़न हो, वो तमाम चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी। ये रेमेडी बहुत ही आसान है और आराम से इन चीज़ों से तैयार करेंगे जो घर में मौजूद होती हैं। तो आप वीडियो को एंड तक देखिए, पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए ताकि दूसरे लोग भी इससे फ़ायदा उठा सकें। और अगर मेरे चैनल पर नए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ बेल आइकन दबा दीजिए ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। चलिए हम रेमेडी को स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तो इस रेमेडी को बनाने के लिए हमें सबसे पहले चाहिए पीपली। ये एक मसाला है और आराम से मार्केट में मिल जाता है और इंतहाई सस्ता भी है। तो ये पीपली हम इसमें इस्तेमाल करेंगे। पीपली ये बलगम के लिए बहुत ज़्यादा काम करती है। इसको हम इंग्लिश में लॉन्ग पेपर भी कहते हैं। अगर आपको बलगम है, सीने में जकड़न है, खांसी, नज़ला या ज़ुकाम की शिकायत है तो ये सब इस रेमेडी के इस्तेमाल से ख़त्म हो जाएगा। तो यहाँ पे 4 अदद हम पीपली लेंगे। पीपली के इस्तेमाल से किसी भी किस्म की पुरानी खांसी हो, ज़ुकाम हो, बलगम हो, उसको ये दूर करने में मदद करती है। पीपली को अच्छे से कूट लेंगे। आपने इसको फ्रेश ही पीसना है और ग्राइंडर में नहीं पीसना है, बल्कि इसी तरीके से कूट के आपको पाउडर बनाना है। क्योंकि कोई भी मसाला हम कूट के जब इस्तेमाल करते हैं तो वो ज़्यादा असरअंदाज होता है बनिस्बत इसको हम ग्राइंडर में पीसें। तो अभी अच्छे से पिस चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे 8 से 10 साबुत काली मिर्च। काली मिर्च आपके गले को बहुत अच्छे से साफ़ करती है। नज़ला, ज़ुकाम, खांसी के लिए काली मिर्च बहुत असरदार है। किसी भी किस्म का बलगम है, खांसी है, इस काली मिर्च के इस्तेमाल से सब दूर हो जाती है। तो इसको भी हम बारीक पीस लेंगे। कोशिश करना है कि फ़्रेश काली मिर्च ही पीसें, बाज़ार वाली इस्तेमाल ना करें तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि ताज़ा पिसी हुई काली मिर्च बहुत असर करती है। तो इसको भी हम अच्छे से पीस लेंगे और पाउडर बना लेंगे। तो ये ज़बरदस्त सा मिक्सचर तैयार हो चुका है काली मिर्च और पीपली का। इसका पाउडर बना के आप आराम से स्टोर भी कर सकते हैं और जब भी नज़ला, ज़ुकाम, खांसी हो तो इसमें सिर्फ एक चीज़ ऐड करके आप ये मिक्सचर तैयार कर सकते हैं। तो फिर आखिर में हम ऐड करेंगे 4 टेबल स्पून शहद। शहद एक एंटीबायोटिक है, खांसी के लिए बहुत अच्छी है, गले के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। गले में अगर आपके ख़राश है, ज़ुकाम है तो शहद आपके तमाम इन प्रॉब्लम को ख़त्म कर देगी। तो 4 टेबल स्पून शहद डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। शहद डालने के बाद आप इस मिक्सर को 2 से 3 दिन रखकर इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैं आपको बताती हूँ कि बच्चों को कितनी क्वांटिटी में देना है। अगर आपके बच्चे 5 से 10 साल के दरमियान के हैं तो फिर आप 1/4 टीस्पून बच्चों को देंगी। 11 साल से 14 साल के दरमियान हैं तो आप उनको हाफ़ टी स्पून देंगी। और फिर बड़े बच्चे हैं तो 1 टीस्पून। बड़ों के लिए 1 टीस्पून काफ़ी है। इसको बच्चे और बड़े सभी उम्र के लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप इस रेमेडी को ज़रूर इस्तेमाल कीजिए और मुझे फ़ीडबैक देना मत भूलिए, क्योंकि सर्दियों में ये रेमेडी बहुत ही इफ़ेक्टिव है। आपकी खांसी, बलगम, नज़ला और ज़ुकाम जैसी बीमारियों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।